ये फ्रेम सेटिंग का है वीडियो, आप लोग देखिए ध्यान से। ये हमारा फ्लावर सर्च है, फ्रेम सेटिंग, ठीक है। हमारा फ्रेम सेंटर में है, ऐसे हमारा फ्रेम सेंटर में हो गया, ठीक है ना। अगर हमारा ये फ्रेम यहाँ पे जा करके ऐसे लास्ट में जा करके गड़गड़ गड़गड़ साउंड करेगा तो आप इमरजेंसी बटन को ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है। फिर ऐसे ऑन कर दीजिएगा ऊपर को, फिर हमारा मशीन को ऑन कर दीजिएगा। फिर इस पे जाइएगा, ये हमारा फिंगर है, इस फिंगर को ओके करके ये हमारा डिबग दिख रहा है ना, डिबग में इसको ड्राइवर में जाइएगा, प्रेस कीजिएगा। इसका कोड है 823456। इस पे 5 नंबर में हमारा दिख रहा है सेंसर, 6 नंबर पे सेंसर टेस्ट। सेंसर को टेस्ट करना, चेक करना है। देखिए ये अभी हमारा वाइट है तो हमारा फ्रेम सेटिंग बराबर नहीं होगा। ये हमारा जो फ्रेम सेंसर है ना, इसको पूरा ये ग्रीन रहना है, हम ग्रीन करेंगे। देखिए अभी ग्रीन हो गया ना। अब मैं ओके करता हूँ। अब बैग जा करके चेक कर लिए, यहाँ पे रहेगा तो करेक्ट रहेगा, ग्रीन रहेगा तो। अब एक बूटी लेता हूँ, फोर्थ ऑप्शन पे जाके डिजाइन को, इसके बाद आइएगा यहाँ पे, इसको 800 to 500 ओके करके वो चेक कर सकते हैं। अभी देखिए आपका फ्रेम करेक्ट आ गया, ठीक है ना। ऐसे आपको फ्रेम सेटिंग करना है।